हेलो एवरीबॉडी, वेलकम बैक अगेन टू आवर यूट्यूब फैमिली बायो ज्ञान। आई थिंक यू ऑल जॉइन द लाइव सेक्शन। सो इन दिस सेकंड सेक्शन वी विल स्टडी द यूनिट 3, दैट इज योर पॉलिनेशन एंड फर्टिलाइजेशन एंड सेल्फ इनकम्पेबिलिटी। सो इन दिस क्लास वी विल स्टडी इन द ओवरऑल पार्ट ऑफ योर पॉलिनेशन एंड रेस्ट ऑफ योर फर्टिलाइजेशन एंड सेल्फ इनकम्पेबिलिटी विल स्टडी लेटर। So we all know that what does pollination means? It means to for your transfer of your pollen grains from your anther to the stigma by different type of sources. And fertilization means your fuse of male gamete with the female gamete inside your ovule. And in case of your angiosperm, it is otherwise known as your double fertilization because of certain characteristics that will be discussed later. And self-incompatibility means inability of your pollen grain to fertilize the flower of the same plant or its close relative. That seta kon kahila na capability hebo nahi pollen grain ta to fertilize of your same plant or flower kimba their close relative. That will help you for the gametophytic distinct and different type of variation in your plants. And to prevent the defective plant species and disease, rare diseases. Okay, so you all know flowers have your non-essential and essential parts. That is, in the non-essential part that will not take part in your reproductive phase, that is calyx and corolla. Calyx means your sepal and corolla means your petal. That function, sepals function as your protect the holes and bud in the condition. That means तुम्हार फ्लावर ऊपर कंडीशन माने फ्लावर टी को प्रोटेक्ट कर आउ पेटल्स दैट हेल्प्स इन योर पॉलिनेशन दैट विल पेटल्स से किसीटा सिक्रेटरी जिनस था आउ जो जोद्वारा कि इनसेक्ट गुड़ाक आट्राक्ट होती आउ ट्रांसफर करप करते एंड प्रोटेक्शन ऑफ योर इनर वॉल। ओके, सो एसेंशियल पार्ट्स तो तुम्हें जान थो एंड्रोसियम गाइनोसियम तर कौन अच्छी तुम्हें जान थो। सो आई डिड नॉट वांट टू डिस्कस इट मच मोर। सो ये दुटा पिक्चर तो जान थो इट्स फॉर इट्स योर मेल पार्ट दैट इज योर आंथर एंड आंथर कौन हो चार लोक्यूल्स अच्छी से भितर जोटि तुम पोलन ग्रेन फॉर्मेशन हो एंड लाइन ऑफ डेहिसेंस रु तुम कौन ना पोलन ग्रेन गुड़ाक बाहर को ट्रांसफर हो जाती। ओके, तुम ये सब आंथर। ओके, सो देन से पोलन ग्रेन गुड़ाक कौट की जीवे ना तुम स्टिग्माटिक सरफेस ऑफ योर फीमेल पार्ट दैट इज योर कार्पेल एंड जितेबले से स्टिग्माटिक सरफेस को जीवे सो सेठी स्टिग्माटिक सरफेस किसीटा प्रोटीन सिक्रेट कर जोटा कि डीजेनरेट होबारे हेल्प कर थ्रो आउट व्हिच तुम कौन ना जर्म ट्यूब फॉर्मेशन कर फर्टिलाइजेशन हो। सो आम ये क्लास केवल कौन पढ़ा ना केमी कौन ट्रांसफर ऑफ पोलन हो। ओके, व्हाट इज द पॉलिनेशन? पॉलिनेशन इज द प्रोसेस दैट ट्रांसफर ऑफ योर पोलन ग्रेन फ्रॉम एंथर ऑफ योर फ्लावर टू द स्टिग्मा ऑफ योर फ्लावर। ओके, पॉलिनेशन इज एक्ट एज ट्रांसफरिंग ऑफ पोलन ग्रेन फ्रॉम द मेल एंथर ऑफ योर फ्लावर टू द फीमेल स्टिग्मा। बुझे थो तो द गोल ऑफ एवरी लिविंग ऑर्गेनिजम्स दैट इन सब लिविंग ऑर्गेनिज्म रो तुम्हारे मेन मोटिव्स कौन रोचे निजे ग्रो करवा एवं निजर जो जेनेटिक रिसोर्सेस गुड़ाक तुम ट्रांसफर करवा वन हेरिडिटी टू अनदर हेरिडिटी। ओके, लाइफ साइकिल टी कंप्लीट करवा समस्त सब स्पेसीस मेन एम हो लाइफ साइकिल तार कंप्लीट करवा ट्रांसफरिंग ऑफ योर जेनरेशंस। सो वन ऑफ द वे दैट प्लांट कैन प्रोड्यूस offspring is by making seeds. Seeds formation re plant gudako tara following generation gudako formation karithanti. So it's a sexual reproduction in the flowering plant was first studied by Camarius. Okay, a whorl of or a verticals is an arrangement of the sepals, petals and leaves and stipules or stipules otherwise called as branches that radiate from your single point and surrounded or wrapped around the stem. Okay,
ସେ କ'ଣ କହିଲା ନା ତୁମର ହୋଲ୍ ସେ ଭର୍ଟିକାଲ୍ ହେଉଛି ସେଇଟା କ'ଣ ନା ଗୋଟେ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ, ଏସବୁ ତ ତୁମକୁ ବୁଝା ହୋଇଛି, ପୁଣି ଥରେ କହିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି ଯେହେତୁ ସ୍ଲାଇଡ଼ରେ ଅଛି ତୋତେ ଏଗୁଡ଼ାକୁ ଲିଭ୍ ବି କରିହେବନି ସବୁକିଛିକୁ। ସୋ ସେପାଲ୍ ପେଟାଲ୍ସ ଲିଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟିପୁଲ୍ ବ୍ରାଞ୍ଚେସ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ସେଇଟା କ'ଣ ନା ଗୋଟେ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ଅଛି ଦ୍ୟାଟ୍ ହେଲ୍ପସ ୟୁ ଇନ୍ ୟୋର୍ ଫର୍ମେସନ୍ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ଫିମେଲ୍ ପାର୍ଟ ଅର୍ ଏନି କାଇଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଫ୍ଲାୱାର୍ ପାର୍ଟ। ଓକେ, ଦ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ଅଫ୍ ପୋଲେନ୍ ଗ୍ରେନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଷ୍ଟିଗ୍ମା ଅଫ୍ ୟୋର୍ ପୋଲେନ୍ସ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ୟୋର୍ ଆର୍ ପଲିନେସନ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଦ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ଇଜ୍ ଆଚିଭ୍ ଥ୍ରୋ ଆଇଦର୍ ଇନ୍ ବାୟୋଟିକ୍ ଅର୍ ଆବାୟୋଟିକ୍। ବାୟୋଟିକ୍ ମିନ୍ସ ଥ୍ରୋ ଦ ବାୟୋଲୋଜିକାଲ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ ଲାଇକ୍ ଆଜ୍ ୟୋର୍ ଇନ୍ସେକ୍ଟସ୍ ବାର୍ଡ୍ସ ଆଣ୍ଡ ସମ୍ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ସମ୍ ଟାଇପ୍ ହ୍ୟୁମେନ୍ ଅଲ୍ସୋ ଏ ବାୟୋଟିକ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍। ଓକେ, ଆଣ୍ଡ ଇନ୍ କେସ୍ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ଆବାୟୋଟିକ୍ ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ ଲାଇକ୍ ଆଜ୍ ୟୋର୍ ୱିଣ୍ଡ ୱାଟର୍। ଓକେ, ଦିଜ୍ ଆର୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ୟୋର୍ ପଲିନେସନ୍ ଏଜେଣ୍ଟସ୍ ଆଣ୍ଡ ଦ ପ୍ରୋସେସ୍ ଅଫ୍ ପଲିନେସନ୍ ଅକ୍ୟୋର୍ସ ଓନ୍ଲି ଇନ୍ ଜିମ୍ନୋସ୍ପର୍ମ ଆଣ୍ଡ ଆଞ୍ଜିଓସ୍ପର୍ମ। ପଲିନେସନ୍ କେଉଁ କେଉଁ କେସରେ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥାଏ? କେବଳ ଜିମ୍ନୋସ୍ପର୍ମ, ସାଇକୋସ୍ପାଇନସ୍, ନେକ୍ଟାଲ୍ ସେଇ କେସ୍ରେ ଆଉ ଆଞ୍ଜିଓସ୍ପର୍ମରେ। ଓକେ, ଅଦର୍ ସ୍ପେସିସ୍ରେ ଦେଖିବାକୁ କାହିଁକି ମିଳିନଥାଏ? ବିକଜ୍ ଅଦର୍ ସ୍ପେସିସ୍ ଆର୍ ଭେରି ଲେସ୍ଲି ଟେକ୍ସ ପାର୍ଟ ଇନ୍ ୟୋର୍ ସେକ୍ସୁଆଲ୍ ରିପ୍ରଡ଼କ୍ସନ୍। ବିସାଇଡ୍ ଦେୟାର୍ ସେକ୍ସୁଆଲ୍ ରିପ୍ରଡ଼କ୍ସନ୍ ଦେ ୱିଲ୍ ଫର୍ମ ଲାଇକ୍ ସ୍ମଲ୍ ପୋର୍ସ। ଓକେ, ସେ ସ୍ପୋର୍ ଗୁଡ଼ା ଯେଉଁଟା କ'ଣ ନା ସେଇଟା ଇଣ୍ଟରପ୍ରିଟ୍ ହୋଇକି ସେ ଭିତରେ ହିଁ ରହିଯାଇଥାଏ। ସୋ ଯେମିତି ତୁମର ବ୍ରାୟୋଫାଇଟ୍ ଟେରିଟୋଫାଇଟା ଏଗୁଡ଼ାକରେ ବେସିକାଲି କ'ଣ ତୁମ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥାଏ ତୁମର ସେଥିରେ କ'ଣ ନା ଆସେକ୍ସୁଆଲ୍ ରିପ୍ରଡ଼କ୍ସନ୍ ବେଶୀ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥାଏ। ସୋ ସେଥିପାଇଁ ସେ ଲେଖିଲା ଏଠି ଦ ପ୍ରୋସେସ୍ ଅଫ୍ ପଲିନେସନ୍ ଅକ୍ୟୁର୍ସ ଓନ୍ଲି ଇନ୍ ଜିମ୍ନୋସ୍ପର୍ମ ଆଣ୍ଡ ଆଞ୍ଜିଓସ୍ପର୍ମସ୍। ଓକେ, ସୋ ଆମେ ଦେଖିଦେବା ଆବାୟୋଟିକ୍ ଆଣ୍ଡ ବାୟୋଟିକ୍ ପଲିନେଟର୍ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ, ପଲିନେସନ୍ ଆର୍ ପଲିନେଟର୍। ପଲିନେଟର୍ ମିନ୍ସ ଯେଉଁମାନେ ହେଲ୍ପ ଦୋଜ୍ ଆର୍ ଟେକ୍ସ ହେଲ୍ପ ଇନ୍ ୟୋର୍ ପଲିନେସନ୍ସ। ସୋ ଆବାୟୋଟିକ୍ ପଲିନେସନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ରିଫର୍ସ ଟୁ ୟୋର୍ ସିଚୁଏଟେଡ୍ ହ୍ୱେୟାର୍ ଦ ପଲିନେସନ୍ ଇଜ୍ ମେଡିଏଟେଡ୍ ୱିଦାଉଟ୍ ଦ ଇନ୍ଭଲ୍ଭମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଏନି ଅର୍ଗାନିଜମ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଓନ୍ଲି 10% ଅଫ୍ ଫ୍ଲାୱରିଂ ପ୍ଲାଣ୍ଟସ୍ ଆର୍ ପଲିନେଟେଡ୍ ୱିଦାଉଟ୍ ଆନିମଲ୍ ଆସିଷ୍ଟାନ୍ସ। 10% ଅଫ୍ ଫ୍ଲାୱରିଂ ପ୍ଲାଣ୍ଟସ୍ ରହିଲା ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ 100%ରୁ ସେ ଟେକ୍ ପାର୍ଟ ଇନ୍ ଆନିମଲ୍ ଆସିଷ୍ଟାଣ୍ଟ ପଲିନେସନ୍। ଏକ୍ସକ୍ୟୁଜ୍ ମି, ସୋ ଦ ମୋଷ୍ଟ ଅଫ୍ କମନ୍ ଫର୍ମ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ଆବାୟୋଟିକ୍ ପଲିନେସନ୍ ଇଜ୍ ଆନିମୋଫିଲିସ୍। ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ପଲିନେସନ୍ ବାଇ ଦ ୱିଣ୍ଡ ଫ୍ୟାକ୍ଟର୍ ଆଣ୍ଡ ଦିସ୍ ଫର୍ମସ୍ ଦ ପଲିନେସନ୍ ଇଜ୍ ରିଅଲି ଡୋମିନାଣ୍ଟ ଇନ୍ ଗ୍ରାସେସ୍ ଆଣ୍ଡ ମୋଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଦିଅର୍ କର୍ନିଫର୍ସ ଆଣ୍ଡ ଡେସିଡ଼ିୟସ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟେସ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟସ୍। ସୋ ସେଠି ୱିଣ୍ଡ ପଲିନେସନ୍ରେ କ'ଣ ନା ତୁମର କିଛି ଟାଇପ୍ର ଆଡ଼ାପ୍ଟେସନ୍ ହେଉଛି ତୁମର ଫ୍ଲାୱାର୍ ଭିତରେ, ଯେଉଁଟାକି ତୁମର ପୋଲିନ୍ ସ୍ପୋର୍ଟା ଲାଇକ୍ଲି ତୁମର ଲାଇଟ୍ ହୋଇଥିବ ୱେଟ୍ରେ ଆଣ୍ଡ ଦ୍ୟାଟ୍ ମେ ନଟ୍ ଡିନେଚର୍ ବାଏ ୟୋର୍ ଆଫେକ୍ଟ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଅର୍ ଅଦର୍ ଗ୍ୟାସିୟସ୍ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ। ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ହେଲ୍ପ ଇନ୍ ୟୋର୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍, ୱିଣ୍ଡ ୱିଲ୍ ହେଲ୍ପ ଟୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ଇଟ୍ ଫ୍ରମ୍ ୟୋର୍ ୱାନ୍ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ଫ୍ଲାୱାର୍ ଟୁ ଆନଦର୍ ପାର୍ଟ। ତୁମେ ଦେଖିଥିବ କିଛି ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ଯେମିତି ସେଇଟା କୋପ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟ କୁହାଯାଏ, କିଛିଟା ପ୍ଲାଣ୍ଟରେ ତୁମର ଫିଦର୍ସ ଲାଇକ୍ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ହୋଇଥିବ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ହେଲ୍ପ ୟୁ ଟୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ସରି। ସୋ ଦିସ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ୟୁର୍ କଲ୍ ଆଜ୍ ୟୋର୍ ଆବାୟୋଟିକ୍ ପଲିନେସର୍ସ। ସୋ ଇନ୍ କେସ୍ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ୱାଟର୍ ଅଲ୍ସୋ ଲାଇକ୍ ସଚ୍ ୱାଟର୍ରେ ବି କିଛିଟା କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ଥାନ୍ତି, ଯେମିତି କିଛିଟା ସ୍ପୋର୍ ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର୍ ବନେଇ ଯାଇଥାନ୍ତି କି ଦ୍ୟାଟ୍ କ୍ୟାନ୍ ଫ୍ଲୋଟ୍ ଥ୍ରୁ ଦ ୱାଟର୍ ଅର୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ଫ୍ରମ୍ ୟୋର୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ୱିଲ୍ ନଟ୍ ଡିନେଚର୍ ୱିଥ୍ ୟୋର୍ ୱାଟର୍ କମ୍ପାଉଣ୍ଡସ୍। ସୋ ଇନ୍ ଦ ବାୟୋଟିକ୍ ପଲିନେସନ୍ ଦ ପ୍ରୋସେସ୍ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ପଲିନେସନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ରିକ୍ୱାର୍ସ ସମ୍ ବାୟୋଟିକ୍ ଏଜେଣ୍ଟ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଲାଇକ୍ ୟୋର୍ ଆନିମଲ୍ସ ଇନ୍ସେକ୍ଟ ଅର୍ ହ୍ୟୁମାନ୍ ଇଣ୍ଟରଫେରେନ୍ସ। ଓକେ, ଦ୍ୟାଟ୍ ଦ ଅର୍ଗାନିଜମ୍ କ୍ୟାରି ଅର୍ ମୁଭ୍ ୟୋର୍ ପୋଲେନ୍ ଗ୍ରେନ୍ ଫ୍ରମ୍ ୟୋର୍ ଆନ୍ଥର୍ ଆଣ୍ଡ ଟୁ ରିସେପ୍ଟିଭ୍ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ୟୋର୍ କାର୍ପେଲ୍ ଅର୍ ପିଷ୍ଟେଲ୍ସ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ୟୋର୍ ଷ୍ଟିଗ୍ମା ଆଣ୍ଡ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ୟୋର୍ ବାୟୋଟିକ୍ ପଲିନେସନ୍। ସୋ ଫ୍ଲାୱାର୍ ୱି ଅଲ୍ ନୋ ଦ ଫ୍ଲାୱାର୍ ଇଜ୍ ୟୋର୍ ରିପ୍ରଡ଼କ୍ଟିଭ୍ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ୟୋର୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟସ୍ ଇନ୍ ଆଞ୍ଜିଓସ୍ପର୍ମସ୍। ଓକେ, ସୋ ଟାଇପ୍ ଅଫ୍ ପଲିନେସନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କେତେ ପ୍ରକାରରେ ପଲିନେସନ୍କୁ ଡିଭିଜିବଲ୍ କରାଯାଇଛି।
So it is of two types, that is natural pollination and induced pollination. Induced pollination means your interference by man, that is your artificial man-made pollination. Okay. And natural pollination, it occurs only naturally by plant its own. Okay. So natural pollination ta kete prakar hoye chhe na self cross and cross. Self pollination and cross pollination means self pollination mane kon na plant have some adaptive features that will help in into the fuses of your transfer of its pollen to the same plant part of your flowers and same part of your plants also. That kon na city प्लांट जो फ्लावर्सटा रहा फ्लावर भितर एमती किसी आडाप्टेसन रही था जमीक फ्लावरटा क्लोज होबा तार प्रॉपर टाइमिंग रे स्टिग्माटा आइदर फास्ट मैच्योर हो आइदर स्टिग्माटा लेटर ऑन मैच्योर हो आंथर तुम पोलन क्रीन बाहर सारापर तो सीटा जब क्लोज हो रही थोड़ा सरी सो वन सेकेंड सो स्टिग्माटा तुम क्लोज हो तो सी भितर कौन ना तुम सेल्फ पॉलिनेशन हो जाए क्रॉस पॉलिनेशन मीन्स तुम कौन ना जस्ट सेटा गोटे फ्लावर रो ट्रांसफर हो अनदर फ्लावर को जीव अब सेम स्पेसीस और अनदर स्पेसीस से ओके सो सेल्फ पॉलिनेशन देखा The pollination of flower by pollen from the same flower is called your autogamy. Now autogamy, I mean, it is a type of pollination which will act as your intersexual or perfect flower is pollinated by its own type of pollen. Okay, same flower is jodi tumhe pollination ta hoi jauchi means dekho ei structure ta deichi ei type of ये तुम कौन स्टिग्माटा हूँ आंथर आंथर पोलेन आसिकी जदि सेम फ्लावर स्टिग्मा आटाच होती कौन गला ना सेटा सेल्फ पॉलिनेशन होगा यहाँ सो सेल्फ पॉलिनेशन ने आम कौन देखा मिले ना सेल्फ पॉलिनेशन रे तुम आंथर ठार पोलेन स्क्रीन जाइ सेम पार्ट ऑफ फ्लावर रो स्टिग्मारे अटैच होता है किंतु आम क्रॉस पॉलिनेशन में कौन देखा ना क्रॉस पॉलिनेशन में गोटे पार्ट फ्लावर रु तुम स्टिग्मा टी को आइदर काटि किंबा सी मैच्योर हो नाल कौन हम ना पोलन ग्रेन गुड़ा जो बाहर आंथर रु सी जा अनदर प्लांट स्टिग्मारे अटैच हे सो दैट इज योर क्रॉस पॉलिनेशन ओके सेल पॉलिनेशन ने कौन होची ना सेम पार्ट ऑफ योर फ्लावर अटैच होची सो टाइप्स ऑफ योर सेल पॉलिनेशन टाइप्स गुड़ा होची जनरली सेल पॉलिनेशन इज ऑफ योर टू टाइप्स ऑटोगैमी एंड जिटिनोगैमी ओके ऑटोगैमी इज द ट्रांसफर ऑफ योर पोलन ग्रेन फ्रॉम आंथर टू स्टिग्मा ऑफ योर सेम फ्लावर जदि सेम फ्लावर पार्टर आंथर रु पोलन ग्रेन्स आसिकी स्टिग्मा रे अटैच होची सेम फ्लावर देन इट इज कॉल्ड योर कॉल्ड एज योर ऑटोगैमी होमोगैमी मीन्स होमोगैमी इज द प्रोसेस ऑफ योर आंथर टू स्टिग्मा ऑफ ए बाइसेक्सुअल फ्लावर मैच्योरिटी द सेम टाइम व्हिच फेवर्स द ऑटोगैमी मीन्स देखो होमोगैमी मीन्स सेम सेम पार्ट ऑफ योर फ्लावर थी कौन ना होमोगैमी दे आर ऑल्सो चांसेस ऑफ योर गोटे प्लांट ऑफ फ्लावर रु आ गोटे प्लांट स्टिग्मा रे भी जाइकी से अटैच कर पार तार पोलन ग्रेनटा किंतु जेहेतु सी कौन ना होमोगैमी कहीं हो ना दैट इज ए बाइसेक्सुअल प्लांट बट इट विल अटैच विथ इट्स ओन स्टिग्मा बाइसेक्सुअल मीन्स दैट कैन अटैच टू अदर स्टिग्मा बट इट विल अटैच विथ इट्स ओन स्टिग्मा
तार जो पोलन ग्रेन टा आंथर रहती हो सेम स्टिक में लगुच बोली दैट इज योर ऑटोगैम ऑटोगैम मेरा कोटी कंडीशन किंतु से होमोगैमी को हजेत आगे ओके सो जिटिनोगैमी मींस कौन ना तमरो गोटिया प्लांट रे फ्लावर थी वो गोटिया प्लांट रे मन अगर दुईटा फ्लावर हो सो गोटे प्लांट रो गोटे फ्लावर रो पोलन ग्रेन टा आसिके सेम प्लांट रो आ गोटे फ्लावर सहित जदि स्टिग्मा जाके अटैच होगा दैट इज कॉल्ड योर जिटिनोगैमी कौन ना इफ वन इफ ए प्लांट हैव टू फ्लावर्स द ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन फ्रॉम अनदर एंथर टू स्टिग्मा ऑफ ए फ्लावर ऑफ सेम प्लांट फ्लावर ऑफ सेम प्लांट जदि होची दैट इज कॉल्ड एज योर जिटिनोगैमी दैट इज मे बी ऑकर इन बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल प्लांट्स रे भी होई पारे ओके सो क्लेइस्टोगैमी मीन्स क्लेइस्टोगैमी इज द कंडीशन इन व्हिच द फ्लावर फॉल्स टू ओपन फेल्स टू ओपन मीन्स क्लेइस्टोगैमी रे से कौन ना फ्लावर टा एज अ क्लोज हो रहीगला सो से भितर तुम सेल्फ पोलिनेशन ही हेबो कारण से तार पोलन ग्रेन सुटाक बाहर को जाई परिवो नहीं सो दैट से क्रॉस पोलिनेशन हो परिवो नहीं ओके तार प्रोस और कंक्लूजन कौन रहला ना फायदा कौन रहला ना इट मेंटेन्स द पेरेंटल कैरेक्टर एंड यूज टू मेंटेन द प्योर लाइन गोटे जदि प्योर ब्लैक कलर हो प्योर ह्वाइट कलर फ्लावर हो कि प्योर रेड कलर फ्लावर हो सो तार प्योरीटा मेंटेन बिकॉज़ ऑफ योर से कौन ना सेल्फ रे ही पॉलिनेशन हो सेल्फ गैमेट्स गुड़ाक इंटरब्रीड हो एंड इट इंश्योर्स द सीड प्रोडक्शन सो सीधे सीड प्रोडक्शन हाँटा स्योरिटी अच्छी एंड तार प्रोब्लेम्स कौन रोचे ना न्यू यूजफुल क्यारेक्टर मे बी सेल्डम न्यू यूजफुल क्यारेक्टर हो पारे अधिकांश टाइम एंड भेरिएबिलिटी एंड अडाप्टेबिलिटी टू चेंजेस इन एनवायरमेंट विल बी रिड्यूस सो स्पेसीस गुड़ाक कौन ना अडाप्टेबिलिटी रही अधिकांश भेरिएबिलिटी रही जमीक मिस टाइप ऑफ जेनरेशन फॉर्मेशन हेबनी ओनली मोस्ट ऑफ द प्योर लाइन ही फॉर्मेशन हम एंड सेल्फ पॉलिनेशन इज प्रमोटेड सर्टन टाइप ऑफ फ्लोरल अडाप्टेशन अकॉर्डिंग टू सेल्फ पॉलिनेशन इट इज अ टू टाइप दैट इज ऑटोगैमी एंड जिटिनोगैमी ऑटोगैमी मीन्स कौन ना गोटे सेम फ्लावर भितर ही सी पोलेनटी को ट्रांसफर कर ओके अब फिट योर सेम फ्लावर पोलेनटा जाइए सेम फ्लावर स्टिग्मा पर अटैच हो किंतु होमोगैमी मीन्स से कौन ना सो होमोगैमी कंडीशन तुम कौटी देखा मिलूँ ना मटर गच देखा मिली हिबिस्कस गच देखा मिली जो कौन हो तुम आंथर रु जो आंथर टू स्टिग्मार जो प्रोसेसटा दैट विल अकर इन योर बाइसेक्सुअल फ्लावर्स ओके क्लेइस्टोगैमी क्लेइस्टोमीन्स मीन्स द आंथर डेहिसेंस इनसाइड योर क्लोज फ्लावर आंथरटा मैच्योर होगा पर कौन ना सी डेहिस कला तार पोलन स्क्रेन्स गुड़ाक बाहर कला किंतु इनसाइड योर फ्लावर रे से पोलन स्क्रेन्स गुड़ा रहीगला सो जितेबाला तुम स्टाइलटा ग्रो हम देन से पोलन ग्रेन्स गुड़ाक स्टाइल अटाच होते आउ फॉर्मेशन करेंगे ये टाइप ऑफ स्पेसीस को आम कौट स्पेसीस देखा मिले ना ऑक्सियलिस एंड बायोलोबस स्पेसीस देखा मिलता है ओके कंट्रीवेंस मीन्स ता भितर कौन कौन सत्य रोचे कौन कौन चुक्ति रोचे दैट इज योर फ्लावर्स मस्ट बी बाइसेक्सुअल एंड बोथ ऑफ योर सेक्स शुड बी मैच्योर एट द सेम टाइम एग्जांपल होमोगैमी ओके तुम फ्लावरटा निश्चित भाव तुम मेल पार्ट आउ फीमेल पार्ट दुईटा जाक रखार निश्चितता रही था कौन ना बोथ विल बी अल्सो मैच्योर एट द सेम टाइम ओके एंड इन सम क्लेसेस फ्लावर्स आर बाइसेक्सुअल एंड क्लेइस्टोगैमी दैट रिमेन्स क्लोज्ड बाइसेक्सुअल भी थी आउ क्लोज होते भल हम एंड इन सम केसेस पॉलिनेशन अकर्स इन बड कंडीशन बिफोर द ओपनिंग ऑफ फ्लावर बड कंडीशन नहीं तो आमर पॉलिनेशन हो जाए सो तुम कौन ना पोलन ग्रेन टा इनसाइड ही रही ओके
सो लाइक एरे क्लेस्टोगेमी रे क्लोज्ड हो जाइछि दैट इज बॉट कंडीशन टाइप रे तमरो फ्लावरटा क्लोज्ड अछि से भीतर तार पोलिनेशन हो जाइछि ओके चास्मोगामस मींस सो चास्मोगामस मींस कौन ना तुमरो से जो फ्लावरटा तो फॉर्मेशन हम दैट इज योर बाइसेक्सुअल फ्लावर हो बाइसेक्सुअल फ्लावर सीटा कौन ना तार बेंड हो स्टिग्माटा आंथर पाखे अटाच हो डिफरेन्ट टाइप अफ कंडीशन देगी ओके सीटा हो चास्मोगामस ओके जिटिनोगामी जान थो इट इज अ टाइप अफ पॉलिनेशन इन हुई तो पोलन ग्रेन्स अफ वन फ्लावर आर ट्रांसफर टू योर स्टिग्मा अफ योर अनदर फ्लावर and belongings either of your same plant or genetically similar plant same plant ro hoi thai pare kiba genetically similar plant ro bhi hoi thai pare that is your Gytnogamous flower jodi gotie flower re ei type ro gotie plant re dui ta tin ta flower hoichi same genetics roithbo ta bhitare genetical material so seman ko bhitare jodi fusion hoichi पोलन ग्रेन ट्रांसफर होची पॉलिनेशन होची दैट इज योर जिटिनोगामी ओके सो व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ सेल्फ पॉलिनेशन दैट इट मेन्स मेंटेन द पैरेंटल कैरेक्टर और प्यूरिटी दैट द रेस द इनडिफिनेट एंड सेल्फ पॉलिनेशन इज यूज टू मेंटेन योर प्योर लाइन और फॉर द हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स एंड प्लांट डज नॉट नीड टू प्रोड्यूस लार्ज नंबर ऑफ पोलन ग्रेन्स ओके and flowers of do not develop the devices for attracting your insect flower madhe madhe semiti kichi changes mane production na hoi nathe jota ki attract karibo insect okay and flower do not develop a device for attracting insect and to ensure the seed production rather it is to fail or safe device for cross pollination in flowers okay सो सेल्फ पॉलिनेशन एलिमिनेटेड सम बैड रिसेसिव कैरेक्टर बैड रिसेसिव कैरेक्टर किसी जब बैड रही थी मैंने डोमिनेंट स्पेसीज नदी इंटरब्रिड हो रिसेसिव पार्ट थी से गुड़ा कौन ना एलिमिनेटेड करदेव ओके सो इन क्रॉस पॉलिनेशन टा तुम दुई टाइप चेनोगामी एंड एलोगामी क्रॉस पॉलिनेशन इज द ट्रांसफर ऑफ योर पोलन ग्रेन फ्रॉम एंथर ऑफ वन फ्लावर टू द स्टिग्मा ऑफ ए जेनेटिकली डिफरेंट फ्लावर से कौन ना जेनेटिकली सेम फ्लावर हो नए एंड इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज योर सेनोगामी ओके जेनोगामी मीन्स स्ट्रेंज मैरेज मीन्स तुम कौन ना स्ट्रेंज मीन्स तुम चिन्ह नु तुम से चिन्ह नथिबा माने कैरेक्टर्स और स्पेसीज थिबा भितरे से माने मध्यरे जदी पॉलिनेशन हैला ताले दैट इज कॉल्ड एज योर जेनोगामी एलोगामी मीन्स अदर मैरिज एलियोस मीन्स अदर गामस मीन्स मैरिज दैट इज अदर स्पेसीज सहित जदी तमरा फ्यूजेस होउची ओके जेमि तमरा टाइगर हाउ लायन लायन टाइगर सहित मेट कले जदि तार ब्रीडिंग बाहर सो से स्पेसीज कौन हो लाइगर बनी जाऊँगी से टाइप क्रॉस पॉलिनेशन फॉर्मेशन होके क्रॉस पॉलिनेशन इज परफॉर्म विथ द हेल्प ऑफ योर एक्सटर्नल एजेंसी से क्रॉस पॉलिनेशन किटा एक्सटर्नल एजेंसी जरूरत रही था ओके सो एलोगामी तो जान थो इट इज द प्रोसेस दैट पोलन ट्रांसफर फ्रॉम योर आंथर टू स्टिग्मा विथ डिफरेंट फ्लावर एंड डिफरेंट जेनेटिकल स्पेसीज ऑल्सो दैट इज कॉल्ड एज योर जेनोगामी ऑल्सो ओके सो डाइकोगामी डिग्निटी एंड हेट्रोगामी हेट्रो स्टेरिल्स एंड सेल्फ स्टेरिलिटी आर द मेन रीजन ऑफ योर एडाप्टेशन ऑफ योर क्रॉस पॉलिनेशन तुम डाइकोगामी डिक्लिनी हर्कोगामी हेट्रोस्टाइलिस एंड सेल्फ स्टेरिलिटी गुड़ाक मेन रीजन हूँ क्रॉस पॉलिनेशन फॉर्मेशन होगापी सो युवा टर्म्स गुड़ाक बुझेबी सो यार फायदा कौन रोचे ना इट इंट्रोड्यूस द जेनेटिक रिकम्बिनेशन एंड हेन्स द वेरिएशन इन द प्रोजेनी
and thereby the increase the adaptability of your offspring towards the changing environment. Manakar dekho plant gudako manakar goti condition re thile तांकु गोटे डिफरेंट एनवायरमेंट को दिया जाउछि ट्रांसफर होउछि किंबा डिफरेंट कंडीशन गोटे आसुछि हार्मफुल कंडीशन दैट प्लांट सर्वाइव करि पारनाथि तांको भीतर जदि क्रॉस पॉलिनेशन हेबो सो दैट कोन ना दैट सेमानको भीतर किछि अडैप्टेबिलिटी बाय ऑप्शन आसीबो रि अडैप्टेबिलिटी बाय चेंजेस आसीबो रि सो दैट दे कैन सर्वाइव आउ तार प्रॉब्लम कोन रहबो ना सम अनडिजायरेबल कैरेक्टर मे आल्सो क्रीप इन द रेस आमे गोटे क्यारेक्टर पर भावुवा हाँ ड्राफ्ट रेजिस्टेंस हे बोली प्लांट्स गुड़ाक से भितर आउ कि भी स्पेसीस रही है टाइप अफ कंडीशन रही है केमिंती से मैं स्पाइन फॉर्मेशन भी हो जापर जोटा कि तुम से नेसेसरी नुहे ओके सो सम अनडिजायरेबल क्यारेक्टर मे क्रीप द इन द रेस एंड इट इज हाइली वेस्टफुल बिकज अफ योर प्लांट विल हाव टू प्रड्यूस ए लार्ज नंबर अफ पोलन ग्रेन्स ओके सो पॉलिनेशन बिगिंस व्हेन द ग्रेन ऑफ योर पोलन लैंड्स ऑन योर रिसेप्टिबल स्टाइल स्टिग्माटिक सरफेस रे अटैच होजी ओके इट्स एंड्स व्हेन द पोलन ट्यूब पंचर इनटू योर एम्ब्रियो सैक पॉलिनेशन केते बेले जे फरुची ना जेते बेले से एंटर करके जर्म ट्यूब होकर पोलन एम्ब्रियो सैक पर्यंत जीवा प्रोसेस टी तुम पोलिनेशन भीतर जाऊँ ओके आम जाना पोलन ग्रेन भितर गोटे जेनेटिव न्यूक्लियस आउ ट्यूब न्यूक्लियस दुटा रोच जेनेटिव न्यूक्लियस भितर कौन ना तुम दुटा मेन गैमेट्स रोच ट्यूब न्यूक्लियस तुम वेजिटेटिव न्यूक्लियस फॉर्मेशन द्वारा होगा व्हाट काइंड ऑफ थिंग्स कैन बी मूव द पोलन फ्रॉम एन आंथर टू द रिसेप्टिव स्टिग्मा एंड सेठ कौन ना डिफरेंट टाइप पॉलिनेटिंग एजेंट्स रहिबो ओके एटा एनिमेशन स्ट्रक्चर होइछि जेटा कि स्टिग्मा देखाउछि सो टाइप्स ऑफ पॉलिनेशन टाकु केमिति कौन डिवाइडेड करा जाइछि ना पॉलिनेशन बाय वाटर रहिछि तुम टोटल स्पेसीस प्लांट रहिछि से 4% ऑफ योर प्लांट स्पेसीस आर पॉलिनेटेड बाय वाटर and 19% of your 19.6 almost 20% kon na tumara by air and pollination by organism is 80% okay so by the organism that means your biotic pollination okay by water and air comes under your abiotic pollination bujhitbo biotic pollination no kichi ta डिफरेंट टाइप ऑफ पॉलिनेशन टा केमिति कोन होउची तेरा को देखा जाइछि ना एंटोमोफिली एंटोमोफिली मींस इंसेक्ट एंड थ्रू एंटोमोलॉजी मींस स्टडी ऑफ योर इंसेक्ट इट्स रिफर्स टू योर ट्रांसफर ऑफ योर पोलन ग्रेन्स थ्रू योर एजेंसी ऑफ इंसेक्ट लाइक मॉथ बटरफ्लाई एंड वास्प बीस एंड बीटल्स एग्जांपल साल्विया युका फाइकस ओके फाइकस मींस तुम कौन ना बड़ गच्छ अवस्त गच्छ से टाइप अफ से भी इनसेक्ट द्वारा सो व्हाट आर द कैरेक्टर्स ऑफ दिस टाइप ऑफ योर पॉलिनेशन दैट दे आर सोई एंड ब्राइटेड कलर फ्लावर्स रही ओके एंड मोस्ट ऑफ योर मोस्ट इनसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर हैव लैंडिंग प्लेटफॉर्म फ्लावर्स ऊपर पेटल्स अरेंजमेंट हो दैट विल हेल्प यू टू हेल्प द इनसेक्ट टू लैंड ऑन द फ्लावर ओके The pollen grains are spiny and heavy, surrounded by yellow, oily, sticky substances that is called as your pollen kit. Pollen kit कौन जाने थी वो? Pollen kit रहुची बोली से biotic agents कोड़ा का attract हो चुनते. Okay, stigma are often inserted and sticky. Stigma टा also मैंने insert करी बाबा लायक हुई थी वो, आउ sticky भी रही थी वो. And some flowers are provide the safe place to insect for laying their eggs. जो अगर है कि कौन ना insect तार ले एक गुड़ा को बस है ला ज़्यादा तार भी ग्रोथ है ला flowers रो भी help है वाला mutual understanding द्वारा okay. So ये कौन ना pollination in salvia रस देखेला तो पिक्चरटा देखिए जदि पर तुम्हें देखीद स्लाइड देखे जदि किसी बुझे हो न मत कह
ओके कारण ये क्लोज स्टिग्मा रोचे केमी कौन से अट्राक्ट हो फ्लावर इनसेक्ट को सेगुड़ा सब अच्छे भितर ओके सो पॉलिनेशन बाय बर्ड्स इज कॉल्ड इजर ऑर्निथोगैमी अल्सो ऑर्निथोफिली इट्स रिफर्स टू द पॉलिनेशन ब्रॉट अबाउट बाय योर बर्ड्स लाइक इट्स योर हमिंग बर्ड द स्मॉलेस्ट बर्ड ऑफ द वर्ल्ड इज योर हमिंग बर्ड्स ओके तार मेटाबॉलिक एक्टिविटी ता भीतर बहुत होची जहाँ द्वारा कि मैंने ताको फ्लाय करिया पाए मोर एनर्जी दरकार पड़ी सो ता हिसाब से बहुत भी पॉलिनेशन करोची बहुत सारा फ्लावर रो नेक्टर रो से हनी कंज्यूम करके से ताको पॉलिनेशन ने हेल्प करोची सो पॉलिनेशन बाय बटरफ्लाई इज योर साइकोफिली An example, Indian paint brush, that is Castilleja species by salivary-tailed butterfly. Butterfly द्वारा जो दिया हमारा pollination हो ची, that is your psychophilia. Okay. Swabatic agent द्वारा क्या मिलती pollination हो ची, that is anemophilia. It is the mode of cross pollination or transfer of your पोलन ग्रेन थ्रो द एजेन्सी अफ विंड विंड थ्रो जो पॉलिनेसन हो दैट इज योर एनिमोफिलिक एंड दिस टाइप ऑफ पॉलिनेसन विच अकर इन कोकोनट पाम डेड पाम मेज एंड मेनी टाइप ऑफ योर ग्रासेस एंड कैनाबिस ये टाइप ऑफ स्पेसीस तुम ना कौन ना पॉलिनेसन टा तुम विंड थ्रो रो जेहेतु देखिपार ये दुटा भी बहुत हाइट अच्छी प्लांट रो से मानकर पोलन ग्रेन्स गुड़ा भी विंड थ्रो रे किसी दूर पर्यंत ट्रांसमिट हो पारे ओके सो कैरेक्टरिस्टिक्स दिस टाइप ऑफ फ्लावर कौन कौन रोचे ना दिज फ्लावर्स आर कलरलेस दैट विल नॉट अट्रैक्ट इनसेक्ट्स एंड ऑडरलेस एंड नेक्टरलेस सो से बायोटिक एजेंट्स मैंने बेस पसंद भी करेंगे ना सो द पोलन ग्रेन्स आर लाइट लाइट मीनस वेट कम थी एंड स्मॉल एंड विंग्ड और डस्टी ओके So that will help you the pollens to transmit by throughout the air and smooth non-sticky and non-weightable and stigma is hairy and feathery or branched that cast the wind blown pollen grains and pollen grains are produced by a large number egudaka koichi topics gudaka egudaka bahut easy bujhiya ko understanding upi सो बेस किसी डेस्क्राइब भी करूना सो ए टाइप रिच्छी गोटे पोल जदि पोलन ग्रेन स्ट्रक्चर सहित आटाच हो रही थो दैट इज फिदर्स रही थो बहुत दूर पर्यटन भी ट्रांसमिट हो पार है एनिमोफिली ऑफ मेज मेज कंडीशन भी ये टाइप स्ट्रक्चर देखा मिलता है ओके सो हाइड्रोफिली हाइड्रोफिली मीन्स ट्रांसफर थ्रू द वाटर It is the mode of pollination that transfer of your pollen grain through the agency of your water that are shown in Zostera and Vallisneria. So, characters in which are called flowers are small and inconspicuous and nectar and odors are also absent. So, pollen grains are light and non-weightable due to the presence of your म्यूसिलेज कवर्स कौन ना ताको प्रोटेक्ट करुच्छे वाटर टर ओके सेटा डीजेनरेट हो जीवन है बोले ताको प्रोटेक्ट करुच्छे एंड स्टिग्मा इज लॉन्ग एंड स्टिकी बट वेटेबल ओके एंड इट इज फर्दर डिवाइडेड इनटू टू पार्ट दैट इज एपिहाइड्रोफिली से कौन देखेला मीन्स पॉलिनेशन अकर्स ऑन द वाटर सरफेस वाटर अप सरफेस भितर से कौन पॉलिनेशन जो हाइड्रिला देखि जानी हाइड्रिला हुए तो तुमको एक्सपेरिमेंट भी कर सर मैंने कॉलेज रे सो एंड वैलिसनेरिया से गुड़ा कौन प्लांट प्लांट गुड़ाक वाटर भितर मध्य रही सी कौन ना पॉलिनेशन कर पार्टी ओके एंड हाइड्रो हाइपोहाइड्रोफिली मीन्स पॉलिनेशन अकर्स ऑन द बीनीथ ऑफ योर वाटर सरफेस दैट इज ऊपर साइड रे रही थोड़ा तार
पोर गुड़ाक वाटर सरफेस ऊपर को आसी पोर लाइक एज योर नाजास एंड सेराटोफाइलम एंड जोस्टेरा एई स्पेसिस रे कोन ना फ्लावर पोलन गुड़ाक जो डिस्पर्ज करिवो दैट सेटा कोन ना वाटर रो अपर साइड को फ्लोट होई के आसी पोर ओके एंड मेथड टू इंश्योर द क्रॉस पोलिनेशन दैट इज डाइकोगैमी दैट मीन्स द मैच्युरेशन ऑफ योर स्टामेन एंड पिस्टल ऑफ ए बाइसेक्सुअल फ्लावर आट डिफरेंट टाइम कौन ना स्टामेनटा रोज तुम कौन आंथर रे पिस्टलटा रोज कौन ना तुम कार्पेल रे कार्पेल पिस्टल स्टिग्मा सो पिस्टलटा जब मैच्योर हो न से भितर कौन ना जर्म ट्यूब फॉर्मेशन कर पारिबनि आज जब स्टामेटा मैच्योर हो न प्रॉपर टाइम रे सो सी कौन ना पोलन फॉर्मेशन कर पारिबन जोटा कि तुम डिस्पोजल भी हो पारिबनि सो दिस टाइप ऑफ पोलिनेशन दैट विल हेल्प टू सेल पोलिनेशन टा को प्रिवेंट भी करौची ओके आ क्रॉस पोलिनेशन हेबा पई हेल्प करौची आ प्रोटांट्री रे कौन होची ना आंथर मैच्योर एलियर आंथरटा मैच्योर हो गले एलियर से कौन ना पोलन गेन गुड़ा डिस्पोजल कर देला सो स्टिग्मा जो लैटर ऑन मैच्योर हे सो सेम प्लांट रे से पोलन गेन्स गुड़ाक आसब ना कारण पोलन गेन्स गुड़ाक आईदर तार भायबिलिटी के टाइम पर थोना जमी पोलन भायबिलिटी आम देखी थे सो सम ऑफ योर पोलन गेन्स मे बी भायबिल अप टू 1 days 2 days एंड हायर स्पेसीस कौन ना तुम बहुत दिन पर रही था सो ए टाइप रख सनफ्लावर जो फ्लावर स्पेसीस गुड़ाक तुम कौन ना शीघ्र पोलन गेन्स गुड़ाक डीजेनेट हो सो से कौन ना लैट जो मैच्योर हम स्टिग्माटा तुम बहुत लेट्रे सो से कौन हम ना अनदर पोलन गेन्स को रिक्वायर कर ओके रोटेंड्री मीन्स द एंड्रोसियम विल बी मैच्योर अर्लियर ओके और स्ट्रक्चर पिक्चर बन देखेला देख फास्ट एटा कौन आंथर रहा आंथर जो फास्ट मैच्योर हो जाए पोलन डिस्पोजल कर सारापर से टाइम स्टिग्माटा मैच्योर ना तो आगे बस ले कि इफेक्ट पड़ोनी कौन ना आफ्टर 2 days से कौन मन कर पोलन गुड़ाक डीजेनेट हो गला तार भैबिलिट नेचर कमीगला डी जेनेटिंग पावर कमीगला पोलन टी फॉर्मेशन कर पारे सो सी कौन कर अनदर पार्ट ऑफ योर आंथर रु पोलन ग्रेन्स गुड़ाक आसिक स्टिग्मा को अटाच हेल्ले जा फ्यूज हम ओके प्रोटोगेनी कंडीशन में कौन हो ना स्टिग्माटा मैच्योर हो प्रोटेनट्री कौन आंथरटा मैच्योर हम फास्ट आ प्रोटोगेनी कौन हम ना गाइनोसियमटा तुम गाइनोसियम मीन फिमेल पार्टर मैंने तुम कौन ना स्टिग्माटा मैच्योर हो नग सो से गुड़ा कौट कौसे देखा मिलता है ना मीराबिलिस जल्पा तुम 4 o'clock प्लांट्रे देखा मिलता है ओके एंड हर्कोगैमी दैट मीन्स इट्स ए कॉमन स्ट्रैटेजी एम्प्लॉयड बाय ए हर्माफ्रोडाइट हर्माफ्रोडाइट मीन्स जोटा कि बोथ टाइप ऑफ मेल और फीमेल पार्ट थी सेम प्लांट्रे एंजियोस्पर्म दैट रिड्यूस योर सेक्सुअल इंटरफेरेंस बिटवीन द मेल एंड फीमेल फंक्शंस कौन ना सेठी कौन कर सो सेल्फ इनकैपेबिलिटी मीन्स इट्स अ जनरल नेम फॉर सेवरल जेनेटिक मेकानिजम्स इन एंजियोस्पर्म इन व्हिच दैट प्रिवेंट ऑफ योर सेल्फ फर्टिलाइजेशन एंड दस एनकरेज द आउट क्रसिंग एंड आलोगेमिस क्रॉस पॉलिनेशन में हेल्प करता है सेल्फ इनकैपेबिलिटी एंड हेटेरोस्टाइलिस मीन्स स्टाइल तुम विभिन्न प्रकार हो द कंडीशन ऑफ हैविंग स्टाइल विथ डिफरेंट लेंथ मैंने मीन्स कौन देख तुम सर्टन पोलन ग्रेन्स कैपेबिलिटी थी अप टू 2 meters पर्यंत सेटा आनुमानिक देख सर्टन पोलन ग्रेन्स कौन ना अप टू 2 millimeters लेंथ जाए जावाक किंतु तर स्टाइलटा जदि 4 millimeters हो सो कौन करना से एंटर्स कर पोलन ट्यूब्सटा प्रॉपर्ली जापरबानी एम्ब्रियो सैक पर्यंत दैट कंडीशन इज टर्म्स एज योर हेटेरोस्टाइलिस
and that in relative to stamen in the flower of your different individual of flower that reduce your self pollination. यदि भी आंथर जदि तुम्हारा लेंथ अच्छे सेम किंतु तुम्हारा स्टाइल लेंथटा बढ़ी जाइए सो दैट सेटा कौन ना ताक रिच भी कर पार ना इजिली दैट रिड्यूस योर सेल पॉलिनेशन टा ये टाइप कंडीशन देखि स्टाइल टा ये बहुत बड़ अच्छी कंडीशन टे आंथर छोट हो तो ये कौन ना फ्यूज हो पारनी यदि आंथर बहुत बड़ हो किंतु स्टाइल टा बहुत छोट हो से भी तुम कौन ना सी फ्यूज कर पार ना ओके प्रीपोटेंसी मीन्स योर पोलन ग्रेन ऑफ योर अनदर फ्लावर जर्मिनेट मोर रैपिडली ओवर स्टिग्मा दैन योर पोलन ग्रेन ऑफ योर सेम फ्लावर यही कंडीशन टा देखा मिलता है तुम कौटी ना आपल आउ ग्रेप्स मानक देख सेम प्लांट स्टिग्माटा अच्छे से सेम प्लांट आंथर पोलन ग्रेन आसिक आटाच है किंतु आउ गोटे प्लांट फ्लावर फ्लावर जो पोलन ग्रेन टा अच्छी सी कैपेबिलिटी रखुच शीघ्र जर्मिनेटेड हो स्टिग्माटिक सरफेस उपरे सो दैट कंडीशन इज योर प्री पोटेंसी आगर तार पोटेंशियल अच्छी सी एंटर करदेव शीघ्र स्टिग्मा भितर आ स्टाइल भितर पोलन ट्यूब फॉर्मेशन करदेव ओके बुझेगा डाइक्लिनी ये कंडीशन टा कौन ना यूनिसेक्सुअलिटी कंडीशन दैट फ्लावर आर यूनिसेक्सुअल सो दैट द सेल पॉलिनेशन इज नॉट पॉसिबल जदि से केवल मेल मेट मेल अच्छी स्टामेन अच्छी कार्पेल ना कि स्टिग्मा पिस्टल ना सो से कौन ना सेम प्लांट प्लांट फ्लावर फ्यूज हो पारनी ये टाइप अफ कंडीशन टा कौटी कौटी देखा मिले था ना मेज कि मेल किटा बहुत मेल फिमेल थाइक भी प्रोब्लेम होता है मलबेरी रे पपाया रे ए टाइप ऑफ कंडीशन टा देखा मिली था ओके मोनोइसियस सो नेक्स्ट आम कौन आसवा ना आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन रिफर्स टू द इंस्टेंट इन व्हिच दीज क्रॉसेस ऑक्यूर अंडर ए कंट्रोल कंडीशन एंड ऑब्टेन अंडर ए डायरेक्शन ऑफ योर प्लांट्स और एनिमल ब्रीडर ना कौन ना ये ह्यूमन इंटरफेरेंस हो कि साइंटिफिक मैंने प्रॉपर कंडीशन देखी क्रॉस करूँ दैट इज योर आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन हाइब्रिडाइजेशन कि प्रोसेस जान थो इमास्कुलेशन मीन्स कौन ना तुम रिमूवल करेंगे आंथर गोटे प्लांट जो मेल प्लांट फ्लावर रु इमास्कुलेशन मीन्स तुम कौन ना कटिंग करके काढ़े आंथर टी आंथर भितर पोलन ग्रेन नहीं कौन करेंगे ना स्टिग्माटिक सरफेस अटैच करेंगे सो स्टिग्माटिक्स आ गोटे प्रोसेस कौन ना बैगिंग द इमास्कुलेटेड फ्लावर आर इमीडिएटली कवर अप बाय पेपर ए फ्लावर देख एगुड़ा आंथर गुड़ाक काटिदेले है काटि सारापर सी गोटे स्टिग्मा रहा अन्य कौन सी पार्ट फ्लावर आंथर रु पोलन ग्रेन आसिक आटाच नापाई कौन करना गोटे ब्याग्र कवरिंग करदे दैट इज कॉल्ड योर बैगिंग एंड इट्स प्रिवेंट अनवांटेड पोलन टू कम अन कंटैक्ट विथ योर इमास्कुलेटेड फ्लावर एंड दिस प्रिवेंट द कंटामिनेशन ऑफ योर फॉरेन पोलन ग्रेन्स बुझेगा ये प्रोसेसटा हो तुम बैगिंग देन रिबैगिंग मीन्स व्वेन द फ्लावर इज बैग्ड एंड द फ्लावर अटेंड रेस्पेक्टिवली एंड मैच्योर पोलन ग्रेन्स आर कलेक्ट फ्रॉम द योर आंथर एंड डस्टेड ऑन योर स्टिग्मा सरफेस ऑफ योर फ्लावर एंड रिबैग्ड कौन ना से बैग भितर ताकु रखिथिले स्टिग्माटा को देन कौन करिबे ना बैगटा खोलिकी से भितर तुम आंथरटा जोटा थी रेस्पेक्टिव जोटा तुम नेसेसरी थी से पोलन ग्रेन गुड़ाक डस्ट गुड़ाक नहीं स्टिग्माटिक सरफेस लगेबे एगेन ताकु रिबैगिंग करदेले दैट इज योर रिबैगिंग सो एठी एडवांटेज ऑफ योर कवर क्रॉस पोलिनेशन एंड डिसएडवांटेजेस एगुड़ा तुम कौन ना नेक्स्ट क्लास रे हमें पढ़ा
आउ डिफरेंट एजेंसी गुड़ाक पुणी थे मुझे देखेदेवी अफ योर पॉलिनेशन एगुड़ा टी पुणी थे रिकल करवा सो आज एति था हे तो बहुत टाइम भी हो सारा सो थैंक यू नेक्स्ट क्लास आम पॉलिनेशन टी को आउ कि पढ़ी ने भलसे एंड आमर तापर फर्टिलाइजेशन भी नेक्स्ट क्लास आम पढ़ा आउ हे तो सेल्फ इनकम्पैबिलिटी रखिपरिनी कितु ताकू पढ़ेदेवी ओके नेक्स्ट क्लास पढ़ा।